सो हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अगर आप लोग एक परफेक्ट विंडो एसी की तलाश में थे, देन योर सर्च एंड्स हियर बिकॉज़ इन टुडेस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप 5 बेस्ट विंडो एसी ऑफ इंडिया इन 2021। बिफोर स्टार्टिंग द लिस्ट, लेट मी क्लियर, अगर आपका रूम 120 स्क्वायर फीट के आसपास का है ना, देन आपके लिए 110 का एसी ही सफिशिएंट है। अगर आपका रूम अराउंड 190 to 200 स्क्वायर फीट का है, देन आपके लिए 1.5 टन का एसी ही अच्छा रहेगा। एंड इफ योर रूम इज मोर देन 200 स्क्वायर फीट, देन आपके लिए 2 टन का विंडो एसी ही इफेक्टिव होगा। सो आप अपने रूम साइज के हिसाब से एयर कंडीशनर की टन्स कैपेसिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड लिस्ट के सभी एयर कंडीशनर्स में आपको कॉपर कंडेंसर कॉइल के साथ साथ 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग मिलेगी, which will consume less electricity but will offer you more value. So make sure to watch this video till the end and you will get the perfect window AC you need. लिस्ट में नंबर 5 पे आता है Panasonic विंडो एसी which comes with 1.5 ton of capacity and 5 stars of energy rating। Panasonic का ये विंडो एसी PM 2.5 फिल्ट्रेट के साथ में आता है, जो कि बाहर की पॉल्यूटेड एयर को pH 2.5 तक फिल्ट्रेट करने में कैपेबल है। एंड दैट्स क्वाइट डिसेंट। 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग एंड 3.3 स्टार्स की ISEAR यानी इंडियन सीजन एनर्जी एफिशिएंसी रेटिंग्स इस एसी में आपको मिलेगी। एनुअल एनर्जी कंजप्शन इस एसी का 1180 यूनिट्स पर ईयर का है। एंड फॉर अ विंडो एसी दिस एनर्जी कंजप्शन इज डिसेंट। बिल्ट इन टेम्परेचर इंडिकेटर्स इस एसी में आपको मिलते हैं, जो कि आउटर टेम्परेचर के हिसाब से कमरे की इंटीरियर टेम्परेचर को थोड़ा बहुत कस्टमाइज करने में कैपेबल है, यानी थोड़ी बहुत ऑटोमेशन भी आपको इस एसी में मिल जाएगी। Panasonic की कॉपर कंडेंसर कॉइल वाले इस एसी में आपको 56 डेसिबल्स के नॉइज लेवल मिलते हैं। एंड वारंटी की बात करें तो 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर एंड 5 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। ओवरऑल इफ यू वांट टू गो विद Panasonic विंडो एसी यू कैन चेक आउट दिस वन, बट मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूंगा बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज नॉट एन इन्वर्टर विंडो एसी एंड कंपैरेटिवली इतना एनर्जी एफिशिएंट एसी भी नहीं है ये। बट अगेन इफ यू वांट टू गो विद Panasonic ब्रांड डेफिनेटली यू कैन चेक आउट दिस वन। प्राइस की बात करूं तो Panasonic का 1.5 टन का ये 5 स्टार एसी आपको 29,000 रुपीज का Amazon पर मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, ये जितने भी विंडो एसी मैं आपको बता रहा हूँ ना, इन सब की बेस्ट एंड चीपेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सो यू कैन चेक देम आउट इफ यू आर इंटरेस्टेड। लिस्ट में नंबर 4 पे आता है Bluestar 1.5 टन इन्वर्टर विंडो एसी which comes with 5 stars of energy rating and 3.7 stars of ISEAR ratings। अराउंड 1130 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन इस एसी का है एंड दैट्स क्वाइट डिसेंट। Bluestar के इस इन्वर्टर विंडो एसी में आपको थोड़े बहुत स्मार्ट फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि डस्ट फिल्टर, डिह्यूमिडिफायर, ऑटो स्लीप, ऐसे छोटे मोटे स्मार्ट फीचर्स आपको इस विंडो एसी में मिलेंगे। 52 डेसिबल्स का नॉइज लेवल इस विंडो एसी में अवेलेबल है। साथ ही 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर, 1 ईयर की वारंटी मिलती है कंडेंसर पर एंड 5 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। डेफिनेटली काफी डिसेंट विंडो एसी है ये, सो यू कैन चेक आउट दिस वन। प्राइस की बात करूं तो 34,000 रुपीज का Bluestar का ये विंडो एसी आपको Amazon पर मिल जाएगा। नंबर 3 पे आता है Voltas विंडो एसी which is a best window AC for low maintenance lovers। Voltas की एयर कंडीशनर अपनी लो मेंटेनेंस कॉस्ट के लिए ही जाने जाते हैं, जो कि लॉन्ग टर्म में आपकी काफी सेविंग्स कराने वाले हैं। बाकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें देन 1.5 टन के इस एसी में आपको 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग मिलती है, 3.5 स्टार्स की ISEAR रेटिंग्स आपको मिलेगी एंड अराउंड 1100 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन इस एसी में अवेलेबल है। कॉपर कंडेंसर कॉइल वाले इस विंडो एसी में भी आपको छोटे मोटे स्मार्ट फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि एंटी बैक्टीरियल फिल्टर, डस्ट फिल्टर, डिह्यूमिडिफायर, ऐसे छोटे मोटे स्मार्ट फीचर्स आपको इस एसी में भी मिलेंगे। 54 डेसिबल्स के नॉइज लेवल के साथ में ये एसी आता है एंड 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर, 1 ईयर की वारंटी मिलेगी कंडेंसर पर एंड 5 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। ज्यादा कुछ बताने को है नहीं इस एसी के बारे में, नॉर्मल एयर कंडीशनर है ये, चाहे स्मार्ट फीचर्स हो चाहे कूलिंग हो, सभी में आपको ये एसी मॉडरेट परफॉर्मेंस देने में कैपेबल है। हाँ, बट अगर आपको लो मेंटेनेंस वाला एक विंडो एसी चाहिए ना, देन डेफिनेटली यू कैन प्रेफर दिस वन। प्राइस की बात करूं तो Voltas का ये 1.5 टन का 5 स्टार एयर कंडीशनर आपको 33,500 रुपीज का Amazon पर मिल जाएगा। लिस्ट में नंबर 2 पे आता है whirpool विंडो एसी which is able to cool your room at 60 degrees Celsius temperature with the help of its turbo cool technology। Literally, if you want just a raw cooling performance, this air conditioner is the best and the only choice for you because लिस्ट में मौजूद सभी एयर कंडीशनर से ज्यादा इफेक्टिव एयर कूलिंग इस एयर कंडीशनर में अवेलेबल है बिकॉज ऑफ इट्स टर्बो कूल टेक्नोलॉजी। साथ ही एनुअल एनर्जी कंजप्शन भी इस एसी का बहुत ही लो है। 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग आपको मिलती है, 3.4 स्टार्स की ISEAR रेटिंग्स मिलेगी एंड एनुअल एनर्जी कंजप्शन इस एसी का केवल 840 यूनिट्स का है एंड दैट्स डेफिनेटली इंप्रेसिव यार। कैजुअल स्मार्ट फीचर्स आपको इस एसी में भी मिलते हैं, जैसे डिह्यूमिडिफायर, डस्ट फिल्टर वगैरह, बट देयर इज अ वन डिसअपॉइंटिंग पार्ट, आपको इस एयर कंडीशनर में R22 कूलिंग गैस मिलती है व्हिच इज रिस्पांसिबल फॉर ओजोन डिप्लीशन। लिस्ट के बाकी सभी विंडो एयर कंडीशनर्स में आपको R32 एनवायरमेंटल फ्रेंडली गैस मिलती थी व्हिच विल नॉट अफेक्ट आवर ओजोन लेयर, बट दिस एयर कंडीशनर डजंट कम विद एनवायरमेंट फ्रेंडली गैस एंड दैट्स ऑल। दिस इज द ओनली डिसअपॉइंटिंग फैक्टर ऑफ दिस विंडो एसी। बाकी सभी स्पेसिफिकेशंस इस एसी
के बिल्कुल टॉप नॉच है। साथ ही आपको इफेक्टिव 43 डेसिबल्स का लो नॉइज लेवल इस एसी में मिलता है। फॉर अ विंडो एयर कंडीशनर 43 डेसिबल्स ऑफ नॉइज लेवल इज क्वाइट लो। 1 ईयर की वारंटी आपको मिलती है प्रोडक्ट पर, 1 ईयर की वारंटी मिलती है कंडेंसर पर एंड 5 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। ओवरऑल इफ यू वांट टू गो विद एन एयर कंडीशनर व्हिच इज बेस्ट इन कूलिंग बट इजंट एनवायरमेंट फ्रेंडली, डेफिनेटली यू कैन चेक आउट दिस वन। प्राइस की बात करूं तो whirpool का ये 1.5 टन का एयर कंडीशनर आपको 29,500 रुपीज का अमेजन पर मिल जाएगा। एंड व्यूअर्स लिस्ट में नंबर 1 पे आता है a very futuristic looking window AC. You can call this AC a future of window AC. Yes, I am talking about LG air conditioner which comes with 1.5 ton of capacity and 5 stars of energy rating. The best part is this window AC is Wi-Fi enabled. यानी आप अपनी Alexa डिवाइस से अपने स्मार्टफोन से इस window AC को भी कंट्रोल कर सकते हैं। And for a window air conditioner, this specification is quite impressive. Let me convince you more here. 5 stars की energy rating and 3.5 stars की ISER ratings इस AC में आपको मिलती है। 1100 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन ये एसी प्रोवाइड करता है। एलजी की कॉपर कंडेंसर कॉइल वाले इस एसी में आपको एनर्जी एफिशिएंसी के साथ साथ ढेर रोज स्मार्ट फीचर्स मिलते हैं। थ्रू एलेक्सा थ्रू योर स्मार्टफोन आप इस एसी को कंट्रोल भी कर सकते हैं। एंड लो गैस डिटेक्शन, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन, एलजी थिंक यू टॉप एयर डिस्चार्ज जैसे जितने भी स्मार्ट फीचर्स है ना वो आपको इस एसी में मिलेंगे। द बेस्ट पार्ट इज दिस एयर कंडीशनर इज एबल टू बी कंट्रोल थ्रू वॉइस एंड ये ऑप्शन है ना आपको किसी भी विंडो एसी में नहीं मिलता। 44 डेसिबल्स के नॉइज लेवल के साथ में एलजी का ये एसी आता है एंड 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर एंड 10 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। ओवरऑल अगेन इफ यू वांट टू गो विद एन एयर कंडीशनर व्हिच इज स्मार्ट एयर कंडीशनर एंड विल प्रोवाइड यू द बेस्ट वैल्यू फॉर मनी, साथ ही आपको एक गुड लुकिंग, स्मार्ट लुकिंग एंड फ्यूचरिस्टिक विंडो एसी चाहिए ना, देन LG 1.5 टन 5 स्टार एयर कंडीशनर इज डेफिनेटली फॉर यू। प्राइस की बात करूं तो 34,000 रुपीज का ये विंडो एसी आपको अमेज़न पर मिल जाएगा। So viewers, here I've explained top 5 best window AC of India in 2021. But when we talk about conclusion कि आपको कौन सा window AC खरीदना चाहिए, then in today's video मेरे पास केवल एक ही recommendation है आपके लिए and that's LG 1.5 टन 5 star Wi-Fi inverter window AC because this AC is the only AC जो voice control support करता है, energy efficient भी है, साथ ही futuristic looks के साथ में भी आता है। Definitely मेरी तरफ से तो आपको केवल LG का 1.5 टन का ये window AC ही prefer करना चाहिए because in every term this AC is the best and will provide you the best value for money. So you can check out this one. Links आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे. But that's it for today's video and I will meet you in the next one.